आलिशान के लिए केओ ने मुझे ब्लैंक चेक्स दिए थे, लेकिन वो फाइनली शांत यहीं पे हुआ, मिहिरगढ़ में ही हुआ, ओल्ड एज से। 27 साल की उम्र थी। आलिशान युग में एक बार ऐसा घोड़ा आता है जो इतिहास रच जाता है। और मेरा ये मानना है कि आज जो नस्ल सुधार हुआ है मारवाड़ी का, और उसमें अगर किसी घोड़े का एक सिंगल आउट करो आप, कोई घोड़े का इसका हाथ है, तो वो आलिशान ही सामने आता है।